सर्किल नामी कंपनी ने ज़िमन में 3 खास आला तैयार किए हैं। जैसे ही सोने वाला खर्राटे लेता है, वैसे ही हर आला हल्की फ्रीक्वेंसी के बरकी सिग्नल खारिज करता है। इस तरह बरकी सिग्नल खर्राटों की वजह से बनने वाली जगह को सुकून पहुंचाते हैं और खर्राटों का अमल रुक जाता है। मजीद वीडियोस देखने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। ये 3 तरह के मसल सिम्युलेटर या आसाबी तहरीक देने वाले आलात बनाए गए हैं। इनमें से एक नींद का चश्मा है, जिसके ऐन दरमियान में बरकी सिम्युलेटर है। दूसरे नंबर पर समात की तरह कान में पहनने वाला एक आला है और तीसरा आला थोड़ी से नीचे गर्दन के पास चिपकाया जा सकता है। ये आलात किसी तरह भी नींद में रुकावट नहीं डालते और खर्राटों की सूरत में जिस्म को सुकून पहुंचाकर फौरी तौर पर उन्हें रोकते हैं। इसे इस्तेमाल करने वालों ने बताया कि न सिर्फ उनके खर्राटों से अब घर वाले महफूज हैं, बल्कि सुबह वो ताज़ा दम होकर बेदार होते हैं और अपने मामूलात ज्यादा अच्छी तरह अंजाम दे सकते हैं। ये तमाम इजादात बरसों की मेहनत और तहकीक के बाद ही तैयार की गई हैं। स्नोर सर्किल नामी कंपनी ने उनका पेटेंट यानी हक की मिल्कियत भी हासिल किया है। थोड़ी वाला आला खर्राटे महसूस करने की सूरत में 10 से 60 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी खारिज करता है। इस तरह सांस की नाली की सख्ती कम होती है और खर्राटों में कमी आती है। इस तरह पुरसुकून नींद को यकीनी बनाया जा सकता है। इसी तरह स्नोर सर्किल आई मास्क भी बहुत हल्की फ्रीक्वेंसी खारिज करके 36 तरह की रुकावटों को दूर करता है। इसके सिग्नल सांस की नाली को खोलते हैं और खर्राटों से निजात दिलाते हैं। कान में लगाए जाने वाला आला भी ऐन इसी तरह काम करता है और खर्राटों को बंद करता है। इन तमाम आलात को एक ऐप से कंट्रोल किया जा सकता है। इसके अलावा पूरी ऐप आपकी नींद और मयार का ख्याल भी रखती है।